जिस तरह जिंदगी की कहानी मौत के बगैर नामुकम्मल है, उसी तरह मर्द की दास्तान औरत के बिना अधूरी है। औरत मर्द के लिए रास्ते की रोशनी है, लेकिन सिर्फ उस वक्त तक जब तक उसके दिल में मोहब्बत और इसार मौजूद है। और जब वो खुदगर्जी और नफरत का गलत रास्ता अख्तियार कर लेती है तो मर्द की तबाही का बाइस बन जाती है। हमारी ये कहानी भी औरत की फितरत के इन्हीं दो पहलुओं से ताल्लुक रखती है। औरत की तस्वीर के ये दो रुख आदिल की जिंदगी से टकराए। आदिल जो अपने जमाने का सबसे बहादुर इंसान था, जिसे मालिक ने अपनी खास ताकत अता की। तेरे जैसी नालायक औलाद की किसी के यहाँ ना हो। नाक में दम कर रखा है बूढ़ी माँ का। बेकार बातें बनाने के सिवा और भी कुछ आता है तुझे? नाराज क्यों होती है माँ? मैं तुझसे बात भी करना नहीं चाहती, लेकिन तू इतना नालायक है, एक नहीं सुनता। मर जाऊंगी तब पछताएगा कि माँ की आखिरी ख्वाहिश भी पूरी नहीं कर सका। बस इतनी सी बात है माँ? देख माँ, मैं शादी तो कर लूँ, लेकिन ये बता कि मेरे लायक इस गाँव में कोई लड़की है अभी? तुझमें ऐसे कौन से सुरखाब के पल लगे हैं कि इस गाँव में तेरे लायक कोई लड़की नहीं? तू बोल, कैसी लड़की चाहिए तुझे? जिसकी हिरनी जैसी आंखें, सिराईदार गर्दन हो, और जो चले तो मालूम हो कि हवा में मस्त झोंका चल रहा है, जिसका खूबसूरती में कोई जवाब ना हो। अरे इससे भी अच्छी लड़की मेरे पास तो हाँ तो क्या? अच्छा माँ, हाँ तू कहीं खड़ा रह जाओ। अरमा पे छाई है बहार, आज मेरा दिल आ गया। घूंघट से झांके मेरे दिल के इशारे, मेरे दिल के इशारे, धड़कन में आन बसे बनके हमारे, कोई बनके हमारे। दुल्हन बनेगा मेरा प्यार, आज मेरा दिल आ गया। नैनों से नैन हुए चार, आज मेरा दिल आ गया। Thank you.
شہنشاہ موسم کے حکم کے مطابق ہر خاص و عام کو اطلاع دی جاتی ہے کہ نئے شاہی محل کی تعمیر کے لیے 5,000 بیگانوں کی ضرورت ہے. جہاں پناہ نے یہ حکم صادر فرمایا ہے کہ ہر گاؤں سے 200 بیگار لیے جائیں جو دن رات کام کر کے اس تعمیر کو جلد از جلد مکمل کر سکیں. جو کوئی اس حکم کی خلاف ورزی کی جرت کرے گا یا کام پر آنے سے انکار کرے گا اسے کڑی سے کڑی سزا دی جائے گی. شاہی فرمان سن لیا تم لوگوں نے؟ 200 آدمی اسی وقت چلنے کے لیے تیار ہو جائیں. سنا نہیں تم؟ ہماری فصلیں تیار کھڑی ہیں، انہیں چھوڑ کر ہم کیسے جا سکتے ہیں؟ محل کی تعمیر تمہاری فصلوں سے زیادہ ضروری ہے. اس کی اینٹیں ہمارے پیٹ کی آگ تو نہیں بجھائیں گی. فصل اجڑ گئی تو ہم لوگ کھائیں گے کہاں سے؟ حکومت اس بات کی ذمہ دار نہیں. حکومت کس بات کی ذمہ دار ہے؟ صرف ظلم کی، صرف بیگار کی، صرف ہم غریبوں کا خون چوسنے کی. خاموش مستعب اٹھے. آج تمہارے ہاتھوں میں حکومت، اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ تم ریا کے خون سے ہولی کھیلو. ہم غریبوں سے واشیانہ سلوک کرو، مالک کے غضب سے ڈرو، اور یاد رکھو کہ ایک نہ ایک دن قدرت کی بے آواز لاٹھی ضرور حرکت میں آئے گی. ذلیل بڈھے، تیری یہ مجال؟ ہماری شان میں گستاخی کرتے ہو؟ باپو، باپو، ان ظالموں کے منہ کیوں لگتے ہو باپو؟ انسان کے بھیس میں گھومنے والے بھیڑی ہیں، بوڑھے کو مار کر بہادری دکھاتا ہے. برابر والے پر ہاتھ اٹھایا ہوتا تو مزہ بھی چکھاتا. میرے باپو کو مارنے سے پہلے تیرے ہاتھ کیوں نہ ٹوٹ گئے؟ روحی تو مت بول بیٹا، تو مت بول. حسینوں کا غصہ بھی کس قدر حسین ہوتا ہے. ہم اس خوبصورت تحفے کو اپنے ساتھ لے جائیں گے، اسے ہمارے قریب لاؤ. مجھے ہاتھ لگایا تو اچھا نہ ہوگا. ڈرو نہیں، ہم حسینوں کی قدر کرنا خوب جانتے ہیں. بتایا جا کے قدم بڑھایا. کون ہو تم؟ معلوم ہوتا ہے زندگی سے بیزار ہو چکے ہو. آخت کے نشے میں یہ مت بھولو کہ غریب بھی انسان ہوتے ہیں، انہیں بھی زندہ رہنے کا اتنے حق ہے جتنا کہ تم لوگوں کو. ان غریبوں کے کندھوں پر ہی تمہاری حکومت کی بنیاد ہے. اگر انہیں سختی سے دبانے کی کوشش کرو گے تو ابھریں گے، اور اس طرح ابھریں گے کہ تمہیں تمہاری حکومت کو خاک ملا کر دم لیں گے. جس روز ان کے سر میں ابلنے کا سودا پیدا ہوا، اسی روز ان کا سر کچل دیا جائے گا. ہاتھ کے ذروں کو پاؤں تلے روندا جاتا ہے، پیشانی کی زینت ہی بنایا جاتا. خاموشی سے بیگار کے لیے چلے چلو، نہیں تو سب کو زبردستی لے جایا جائے گا. یہ اتنا آسان نہیں، یہاں سے کوئی بھی بیگار کے لیے نہیں جائے گا. تم شاہی فرمان کی خلاف ورزی کر کے بغاوت پھیلا رہے ہو، جانتے ہو اس کا انجام؟ تم خود اس بغاوت کے بیچ بو رہے ہو. شاہی فرمان کی آڑ لے کر تم جو من مانی کرنا چاہتے ہو یہاں نہیں چلے گی. شاہی فرمان یہ نہیں کہتا کہ تم کمزوروں اور بڈھوں پر اشارہ ظلم کرو، دیر کی زندگی سے کھیلو، لوگوں کی بہو بیٹیوں کا مذاق اڑاؤ. خیریت اسی میں ہے کہ تمہیں ہل چلے جاؤ. وستار کر لو اس گستاخ کو. اب دار اگر کوئی آگے بڑھا تو اس کی دھجی اڑا دوں گا. پھر کبھی گاؤں میں قدم رکھنے کی ضرورت کی تو زندہ واپس نہیں جاؤ گے.
राजा, जालिमों ने क्या हालत बना दी तुम्हारी? आदिल, ये तुमने ठीक नहीं किया बेटा। पानी में रहकर मगर मुझसे दुश्मनी अच्छी नहीं होती बेटा। फिक्र नहीं करो चाचा, हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तुमने मेरी आंखें खोल दी। आज मैं तुम्हारे सामने वादा करता हूं कि जब तक इस बेगार की जलील रस्म को मनसूख नहीं करा दूंगा, चैन से नहीं बैठूंगा। शाबाश बेटा, मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। अब मैं सुकून से मर सकूंगा। ऐसी बातें नहीं करो चाचा, तुम अच्छे हो जाओगे, जल्दी अच्छे हो जाओगे। नहीं आदिल, चिराग अब पूछा ही जाता है। मुझे सिर्फ इस बात का फिक्र है कि मेरे बाद मेरी रूही का क्या होगा। यदि बच्ची किसके सहारे रहेगी बेटा? तुम मुझे छोड़ के नहीं जा सकते बापू, नहीं जा सकते। नहीं रूही, दम होठों पर अटका है बेटा। इससे पहले कि जिंदगी की कश्ती मौत के समंदर में डूब जाए, मुझसे वादा करो बेटा कि मेरे पीछे मेरी रूही की देखभाल करोगे। मैं वादा करता हूं चाचा, रूही को मैं अपनी जिंदगी से ज्यादा अजीज समझूंगा। देवता तुम्हें खुश रखे। आदिल, रूही। दोनों जहां हम भी तुम पे निसार करें, कदमों पे चार तारे
दे हजार करे गुलबत्ता साज छेड़ो चम्मा सुहाना है जल भी ना जूठे दिल का तराना है गुलबत्ता साज छेड़ो चम्मा सुहाना है जल भी ना जूठे दिल का तराना है गुलबत्ता साज छेड़ो हसीन दामन महफिल में आशमा कर देगी नाम रोशन हमें दास कोई दिल का हसीन दामन उल्फत का साज छेड़ो चम्मा सुहाना है जलवे भी ना जूठे दिल का तराना है उल्फत का साज छेड़ो चम्मा सुहाना है जलवे भी ना जूठे दिल का तराना है उल्फत का साज छेड़ो क्या खूबसूरत नाच है कायनात की सारी दिलकशी सिमट कर तुम्हारे कदमों में आबसी है माँ बदौलत का दिल चाहता है कि हम जिंदगी भर यह हसीन नजारा देखते रहें शुक्रिया हुजूर अनवर हम नादिम हैं हमारी सल्तनत में कोई ऐसी बेशकीमत चीज नहीं जो इस बेपना रस का नजराना बनाकर तुम्हें पेश की जा सके हुजूर की जरा नवाजी इस काबिल कहा जूही तुम्हारी आंखें हर आन हमें कत्लेआम का पैगाम दिया करती है लीजिए ये निगाहें झुकाई लेती अब तो आपको कोई शिकायत नहीं उन निगाहों को कैसे झुका सकोगी जो हमारे दिल में पैवस्त हो चुकी है तो हुजूर को वो निगाहें बख्शती गई हैरान हूँ कि इन तीरों की एकदम से बारिश क्यों नहीं कर दी जाती एकदम तीरों की बारिश कर दी जाए तो हुजूर के दिल की खलिश करते लेकिन आहिस्ता आहिस्ता तीर खाने के लिए तो सब्र की जरूरत है और इश्क बेताब बड़ा ही बेताब सब्र इंतजार जिंदगी का जुज है आलीजान लेकिन इस दिल की बढ़ती हुई बेचैनी का क्या करें कुछ तुम ही बताओ हुजूर का दिल शाही जिम्मेदारियों के हुजूम में खो गया है शिकार को तशरीफ ले जाइए बेचैनी एक पल में मिट जाएगी क्या खूब जवाब दिया है तुम्हें भी साथ चलना होगा तुम साथ चलोगी तो शिकार का लुत्फ आ जाएगा जरा नवाजी का शुक्रिया कनीज़ अब इजाजत चाहती है जाना चाहती हो किस दिल से इजाजत दे जहां बना खादिम कुछ अर्ज करना चाहता इजाजत है जनूबी तालुके के लोगों ने बेगार पर आने से इनकार कर दिया आलीजा इतनी छोटी सी शिकायत माँ बदौलत के पास लाने की क्या जरूरत थी जहाँ बना आदिल नामी एक नौजवान के भड़काने पर उन लोगों ने हमारे सिपाहियों पर हमला कर दिया कुछ और सिपाहियों को साथ ले जाकर गिरफ्तार कर लो उसे बहुत बेहतर हजूर अनवर माँ जल्दी से खाना दे दे मैं शहर जा रहा हूँ हाँ हाँ सुन लिया बेटी जरा जल्दी कर नहीं तो सारा गांव सर पे उठा लेगा कितनी देर लगेगी माँ अरे इतना चिल्लाता क्यों है भेज रही हूँ रूही बांध लिया बेटा खाना या तू ही दिया ना अरे इतना शर्माती क्यों है ये भी तो तेरा ही घर है आदिल शहर जा रहा है तू भी चली जा उसके साथ हर वक्त उदास रहती है दिल बहल जाएगा अच्छा ना जल्दी करो ना मां तुली
रा, क्या बात है? पगली गई। जा रहा हूं मैं। आज मैं अपना रथ खुद चलाऊंगी आदिजा। अगर तुम इन नाजुक हाथों से घोड़ों की लगाम संभालोगी तो हमारे दिल की इनान कौन संभालेगा जूही? दिल की इनान दिल संभालेगा आदिजा। बहुत गुस्ताख है जूही, हमारी मौजूदगी में तुमसे छेड़ कर रही है। इसे इस मीनार से जहां बना कि हुजूर इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। Juhi!
आज नई जिंदगी पाई। हम तो तुमसे पहले ही कह चुके थे ज्यादा तेजियां अच्छी नहीं। खैर तुम पर कोई आश तो नहीं आई? जी नहीं। उस नौजवान ने एन वक्त पर आकर मेरी जान बचा दी। उसने शेर को हाथों से मार डाला। सिर्फ हाथों से? यकीन नहीं आता। जी हाँ, ये हैरतअंगेज वाक्य कनीज ने खुद अपनी आंखों से देखा है। ताज्जुब है, ऐसी जुरत और मर्दानगी देखने में नहीं आती। इसने बड़ी कीमती जान बचाई है, हम इसे इनाम देंगे। कौन है ये नौजवान? जहां बना ये वही आदमी है जिसने उस दिन हमारे सिपाही झगड़ा दिया था और हुकूमत के खिलाफ खुल्लम खुल्ला बगावत शुरू कर रखी है। तब तो ये खतरनाक आदमी है, गिरफ्तार कर लिया जाए इसे। बेअदबी माफ चाह बना, ऐसे ताकतवर आदमी को फौज में जगह देकर हमेशा के लिए गुलाम क्यों ना बना लिया जाए। मोहब्बत से जंगली शेर भी सीधा हो जाया करता है। तुम ठीक कहती हो जूही, हम तुम्हारी अकल की दाद देते हैं, इसे हमारे हुजूर में पेश किया जाए। नौजवान जहां पर तुम्हें याद फरमाते हैं। हम तुम्हारी बहादुरी से बहुत खुश हुए नौजवान, तुमने हमारी जूही की जान बचाई। क्या नाम है तुम्हारा? आदिल। आदिल, हम तुमसे बहुत खुश हैं। मांगो क्या मांगते हो, हम तुम्हें इनाम देना चाहते हैं। मैंने इनाम की खातिर ये नहीं किया जा पाना, ये तो मेरा फर्ज था। तुम नहीं जानते, तुमने सल्तनत की होने वाली मलिका की जान बचाई है, इसके सिले में हम तुम्हें वो इनाम देना चाहते हैं जिस पर बड़े से बड़ा बहादुर फखर करे। तुम्हें शाही फौज का अफसर आला मुंतखब करते हैं, मंजूर है तुम्हें? हुजूर की खिदमत करने में मुझे कोई इतराज नहीं, लेकिन चाहता हूँ कि मेरी एक इल्तिजा मंजूर की जाए। कहो क्या चाहते हो, तुम्हारी इल्तिजा जरूर मंजूर की जाएगी। हाँ हाँ कहो, हम जरूर सुनेंगे। बेगार की रस्म बंद करके मेरे हमवतनों को इंसानों की तरह रहने का हक दिया जाए। नौजवान तुमने बहुत बड़ी चीज के लिए हाथ दराज किया है, लेकिन तुम्हारी बहादुरी को देखते हुए हम तुम्हारी दरख्वास्त रद्द नहीं करते। हम बेगार की रस्म मनसूख फरमाते हैं, कल शाही गाड़ी तुम्हारे मकान पर तुम्हें लेने आएगी। नौजवान तुम्हें फक्र होना चाहिए हुजूर की नजरें इनायत पर, जिसकी वजह से तुम्हें शाही महल में रहने का कीमती हक हासिल हुआ है। नहीं जूही, हमसे ज्यादा इस नौजवान को तुम्हारा शुक्रगुजार होना चाहिए। देखा कितने दरिया दिल है हमारे शहंशाह। ठीक है तो हम तुम्हारे शुक्रगुजार हैं और तुम हमारे। भाइयों मुझे आपसे जुदा होने का रंज है, लेकिन साथ साथ इस बात की भी खुशी है कि मैं आप सबकी बेहतरी के लिए जा रहा हूं। दरबार में है कि मैं जहां पर आपको बता सकूंगा कि गुलामों को भी जिंदा रहने का उतना ही हक है जितना कि हुक्मरानों को। मैं इस बात की कोशिश करूंगा कि हम पर जो जुल्म और जो बेइंसाफियां होती हैं वो हमेशा के लिए खत्म हो जाएं और हमें इज्जत के साथ इंसानों की तरह रहने का हक दिया जाए। अगर आपकी दुआएं मेरे साथ रहीं तो मुझे उम्मीद है कि मैं अपने मकसद में जरूर कामयाब रहूंगा। आदिल, महलों में कदम रखने के बाद गांव और गांव वालों को भूल तो नहीं जाओगे? उस मट्टी को भूल जाऊंगा जिसने मुझे अपनी आगोश में खिलाया। जिस दिन आदिल अपने भाइयों को भूल जाएगा उस दिन आदिल आदिल नहीं रहेगा। शाबाश बेटा, तुमसे यही उम्मीद थी। तुम जैसे नौजवान ही कौम का सरमाया होते हैं। जाओ देवता निगेबान रहे। मां, मैं जा रहा हूं। मां मुझे दुआ दो कि मैं अपने मकसद में कामयाब हूं। मेरी दुआएं तुम्हारे साथ हैं बेटा, कामयाबी तुम्हारे कदम चूमे। तुम रो रही हो मां, तुम्हें तो खुश होना चाहिए।
कि तुम्हारा बेटा वतन वालों की बेहतरी के लिए जा रहा है। मैं रो कर रही हूँ बेटा, ये तो खुशी के आंसू, वहां जाकर माँ को भूल तो ना जाओगे बेटा। कैसी बातें करती है, मैं जल्दी आऊंगा माँ और तुम्हें अपने साथ ले चलूंगा।
फजीलत माँ, सुल्तान बैरोबर शहंशाह मुअज्जम के हुक्म के मुताबिक अराकीन दरबार को मुत्तला किया जाता है कि जूही की कीमती जिंदगी बचाने के सिले में आदिल नामी बहादुर नौजवान को शाही फौजों का अफसर आला मुकर्रर किया जाता है और इस खुशी में शहंशाह आली विकार निहायत मिसरत के साथ आज से बेगार की रस्म को मंसूख फरमाते हैं। इज्जत अफजाई का शुक्रिया जहां पर एक आज ही लगी हुई है दिल खुद ब खुद लगी या किसी ने लगा दी है कुछ समझ में नहीं आता यास्मी। अगर इजाजत हो तो मैं समझने की कोशिश करूं। तू क्या समझेगी? एक मौसम में मेरी भी बिल्कुल यही हालत थी। कौन सा था वो मौसम? भरी बहार का। 14 साल की थी मैं। फिर क्या हुआ? एक दिन नजर का तीर खा गई। ऐसा मालूम हो रहा था जैसे दिल में आग सी लग रही है। 40 रातें पानी पी पी कर गुजार दी। अच्छा, 40 रातें? जी हाँ, इसीलिए तो समझा रही हूँ कि आपकी अभी पहली रात है। चल बदतमीज कहेगी। सरकार, पहले से बेचैनी और बढ़ेगी। खामोशी से सो जाइए तो शायद बीमारी दब जाए। बगैर समझे मुझे क्या बकवास करें? मत मानिए, आपकी मर्जी, मगर ये बताई देती हूँ कि बगैर किसी से कहे हुए ये बेचैनी कम नहीं होगी। कौन है वो? मुझसे शर्माती हो तो बाहर चली जाओ, दीवारों से ही कह डालिए। सच कहती है यास्मीन, दिल चाहता है कि कह डाले। हाँ, अब आया समझ के बीच में। अभी जाकर सो जाऊंगी तो अपनी कसम जगा के कहेंगी आप मुझसे। सरकार, शाही बाग में ये कौन घुसाया? अरे ये तो वही है। ये कौन? जी, वो आपको याद करना चाहिए। मुझे कौन? इस सल्तनत की हसीन तरीन नाज़रीन जूही। जूही? जी हाँ, जिसके हुस्न के चर्चे हर जगह हो रहे हैं और जिसकी एक झलक पाने के लिए फरिश्ते भी बेकरार रहते हैं। जिन औरतों को मैं नहीं जानता, मैं उनसे नहीं मिला करता। आप उन्हें नहीं जानते? आप ही ने तो उनकी जान बचाकर उन्हें नई जिंदगी बख्शी है। जल्दी चलिए, वो आपका इंतजार कर रहे हैं। ओ, मुझे याद आ गया, चलिए। जी वो उधर है। आपने तलब फरमाया मुझे? आप जैसे बेमिसाल बहादुर को तलब करने की जरूरत मुझ में कहाँ? उस रोज शुक्रिया के दो अल्फाज भी न कह सके, इसीलिए कनीज के जरिए अर्ज गुजारी कि आप यहाँ तशरीफ ले आए। इज्जत अफजाई का शुक्रिया। उस रोज का मंजर जब भी याद आता है तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते। अगर आप उस वक्त ना आती तो न जाने मेरा क्या हाल होता। आता क्यों ना, आपकी जिंदगी भी बाकी थी। काश आपने उस रोज मुझे मर जाने दिया होता। मेरे मौसी, ये गर्दन जो किसी के सामने नहीं झुकी, ये नजर जो कभी नीची नहीं हुई, अब आपके एहसान से झुक गई है। आपकी जिंदगी बचाकर मैंने आप पे कोई एहसान नहीं किया, ये तो मेरा फर्ज था। अब इजाजत चाहता हूँ। ठहरिए, इतनी जल्दी इजाजत नहीं मिलेगी। अभी आपको मुझ पर एक और एहसान करना होगा। हमें? मुझे तीरंदाजी का बहुत शौक है, सिखाइएगा। जी नहीं, मैं औरतों को तीरंदाजी नहीं सिखा करता। और अगर मैं इल्तिजा कर तब भी नहीं? आप इसरार करती हैं तो सिखा नहीं पाए। अच्छा, तो फिर कल सुबह से। Thank you.
जुल्फ़ छुपाऊं कहाँ, दिल की दुनिया बताऊं कहाँ, दर्दे उल्फ़ छुपाऊं कहाँ, दर्दे उल्फ़ छुपाऊं कहाँ, दर्दे उल्फ़ छुपाऊं कहाँ। से वो मेरे दिल में समाए, चुपके से वो मेरे दिल में समाए, उन्हें लेके जाऊं कहां, उन्हें लेके जाऊं कहां, उन्हें लेके जाऊं कहां, दर्दे उल्फत हाय दर्दे उल्फत छुपाऊं कहां, दर्दे उल्फत छुपाऊं कहां, दिल की दुनिया बताऊं कहां, दर्दे उल्फत छुपाऊं कहां। चाहत है नाजुक जालिम है जमाना, चाहत है नाजुक जालिम है जमाना, मैं बच के भी जाऊं कहां, मैं बच के भी जाऊं कहां, बच के भी जाऊं कहां, दर्दे उल्फत हाय दर्दे उल्फत छुपाऊं कहां, दर्दे उल्फत छुपाऊं कहां, दिल की दुनिया बताऊं कहां, दर्दे उल्फत छुपाऊं कहां। उन्हें देख शर्मा के पूछा नजर ने, उन्हें देख शर्मा के पूछा नजर ने, माए बिठाऊं कहां, माए बिठाऊं कहां, माए बिठाऊं कहां, दर्दे उल्फत हाय दर्दे उल्फत छुपाऊं कहां, दर्दे उल्फत छुपाऊं कहां, दिल की दुनिया बताऊं कहां, दर्दे उल्फत छुपाऊं कहां। सरकार, दिल के जज्बे नगमे बनकर फूट रहे हैं, फासला कुछ कम हुआ? क्या बच्ची, मेरी नजरें कभी धोखा नहीं खाती, मुझे तो ऐसा लगता है कि जैसे उल्फत की दास्तान खूब जोर से छिड़ी है। इस कमकीनी में तूने इतनी बातें कहां से सीखी जाती? दिल की बाजी जीत लीजिए, सब कुछ मालूम हो जाएगा। बढ़िया ही बताने वाली, आज क्या क्या बातें हुई? कल उसे जा रही हैं। यूँ नहीं, जरा चखारे ले लेकर बताइए कि उन्होंने क्या पूछा, आपने क्या बताया, आपने तो बस यही किस्सा ही खत्म कर दिया। अरे ये क्या कम है कि कल वो फिर आ रहे हैं। आप आ गए, माफ कीजिए मुझे देरी हो गई। जी कोई बात नहीं। आपको ये बाग पसंद आया? बहुत अच्छा है। महल में जब भी मेरा दम घुटने लगता है तो मैं यहाँ चली आती हूँ और घंटों हवा की सरगोशी सुनती रहती हूँ। आइए आपको तीरंदाजी सिखाऊं। ओह, ये तो मैं भूल ही गई थी कि आप मुझे तीरंदाजी सिखाने आए हैं। ये जगह अच्छी है, यहाँ खड़े होकर सामने वाली शाख का निशाना बांधिए, तीर को डोर पर रख के जोर से खींचिए और निशाने की तरफ एक आंख बंद करके देखिए। मेरी तरफ नहीं, निशाने की तरफ। अगर मैं आपकी तरफ देखूं तो क्या हर्ज? तो निशाना गलत हो जाएगा। मेरा निशाना कभी गलत नहीं होता। जी क्या बहस ले बैठी? अच्छा तो तीर को यू रखा, ये डोर को जोर से खींचा, ये एक आंख बंद की, आगे जी छोड़ दीजिए। निशाना तो काफी साफ। आपकी तारीफ है। जी मैं समझा नहीं। फिर समझाऊंगी।
आज शाम को गरीब खाने को रौनक पक्षी का। जी नहीं, माफी चाहता हूँ। देखिए, बात पत्र इनकार करना अच्छा नहीं। मुझे मजबूर न कीजिए, मैं घर जा रहा हूँ, बागान भी फेंक चुका हूँ। सिर्फ आज की रोज मेरी खाते, हाँ कह दीजिए ना। अच्छा, जैसे आपकी मर्जी। तुम्हारा सत्यानाश हो जो देखो जब मुंह फुलाए बैठी रहती है, दिन भर आहें भरती रहती है। अरे मैं पूछती हूँ कि सबके दिलदार जाते हैं मगर तेरी तरह कोई दुनिया से किनारा नहीं कर लेता। बंद करिए बकवास, बातें बनाने के सिवा और भी कुछ आता है तुझे? बाप रे, इतना गुस्सा। हाँ भाई, क्यों ना गालियाँ दो, हमारा भी कोई चाहने वाला होता तो हम भी नाजुक पाते। बेकार का शोर न मचा, सीधी तरह बता बात क्या है। ऐसे नहीं बताऊंगी, पहले मुंह मीठा कर फिर बताऊंगी। ना बता, मैं पूछना भी नहीं चाहता। पाँव पड़ेगी, हाथ जोड़ेगी, फिर भी नहीं बताऊंगी। मेरी बला से, मेरी बला से आदिल की खबर लाई हूँ। सच? अरे जल्दी बता क्या खबर लाई। ओहो, नाम सुनते ही चेहरा खिल उठा, जाओ मैं नहीं बताती। मेरी अच्छी उल्फत, बता देना। पहले पैर दबाओ हमारे, फिर बताएंगे। अरे चुड़ैल जा भी, इतना नखरा क्यों करती है? अच्छा जी, तो अब हम नखरा करने लग गए। पांव दबाओ। अच्छा बाबा ले, अब तो बता दे। जरा जोर से दबाओ, मोहब्बत करना आसान नहीं। शरीर कहेगी, बताना हो तो बता, नहीं तो हम तुमसे बात भी नहीं करेंगे। अच्छा बाबा बता देते हैं। गुस्सा होती हो, जिसके लिए तू हर वक्त बेकरार रहती है वो आज आ रहा है। सच? आदिल आ रहा है? तो कितनी अच्छी उल्फत। आज रात को जी भर के बातें कर लेना, फिर ना कहना कि दिल की दिल में रह गई। चल हट। वो आए घर हमारे, खुदा की कुदरत, कभी हम उनको कभी अपने घर को देखते हैं। इंतजार की भी हद होती है, कब से आंखें बिछाए बैठी। देर तो नहीं हुई, मैंने इसी वक्त आने का वादा किया था। वादा मुझसे किया था? बेकरार दिल से तो आपका कोई वादा नहीं था। मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि मैं सदियों से आपका इंतजार कर रही हूँ। हवा की सरसराहट से भी यही गुमान हो कि शायद आप आ गए। इंतजार में ऐसे ही होता है। आपने भी कभी किसी का इंतजार किया है? ये नहीं, सुने सुना ही कह रहा हूँ। बहुत खुश नसीब हुआ दिल, इंतजार तो राही को होता है, मंजिल को नहीं। आदिल, इस दुनिया में सबको किसी ना किसी का इंतजार क्यों होता है? समुंदर की लहरें सारा दिन चांद का इंतजार करती है, चांद आता है तो समुंदर में तलातम मच जाता है। रात की तन्हाई और खामोशी इन लहरों के लिए तूफान बन जाती है। आज की रात भी किस कदर तूफानी है आदिल। तूफान? इस खामोशी में तूफान कहां? जरा इस दिल पर हाथ रखकर तो देखो, क्या तुम्हें कुछ नहीं सुनाई देता? कैसे उल्टी सीधी बातें कर रही हैं आप? बहुत भोले हो आदिल, सांस को छेड़कर कहते हो आवाज ना। आग लगाकर पूछते हो शोले क्यों उठते हैं? ये आग मुझे जला देगी आदिल, मुझे बचा लो, मुझे बचा लो। होश में आओ जी। होश तो मैं उसी रोज से खो बैठी हूँ जिस दिन से तुम्हें देखा है। तुम्हारी इन खूबसूरत आंखों की कसम, उसी दिन से इस दिल में तुम्हारे लिए मोहब्बत की क्षमा जलने लगी है। जी चाहता है कि इन आंखों की गहराइयों में हमेशा के लिए डूब जाऊं आदिल। अजीब मंजर देख रहा हूं, जबरो ताकत हुस्नो इश्क दस्तो गरीबा है। सुना था जूही बीमार है, हमने सोचा चलकर देख आए। हुस्न इत्तेफाक, आदिल हमसे कबली आयादत को पहुंच चुके हैं।
कनी शायद हुजूर से जिक्र करना भूल गई थी कि आदिल आजकल मुझे तीरंदाजी सिखा रहा है। ओ, आदिल आफताब को चिराग दिखाने आए हैं। तीर चलाने में तो तुम्हारा सानी नहीं है जूही। नसीब दुश्मना तबीयत कैसी है? अब बहुत बेहतर हूँ हुजूर। महल में घुटकर तुमने अपनी सेहत तबाह कर दी है। बाग की ठंडी हवा, तुम्हारे तमतमाते हुए चेहरे, धड़कते हुए दिल और दहकते हुए जिस्म को तरावट बख्शेगी। तो हुजूर आज सचमुच तशरीफ ले जा रही हैं? जूही, तुम यहाँ? सोचा जा रही हूँ, अलविदा ही करती हूँ। माफी चाहती हूँ जहाँ बना के अचानक आ जाने से दावत अधूरी रह गई। मेहमान से इतनी बेरुखी से पेश आना कहाँ का दस्तूर है? क्या मेरा आना नागवार कुछ है? सल्तनत की होने वाली मलिका का एक खादिम के यहाँ इस तरह चले आना शाया निशान है। सल्तनत की होने वाली मलिका दिल के हाथ मजबूर होकर इश्क के बादशाह से मोहब्बत की भीख मांगने आई है, क्या खाली हाथ लौटा दोगे? इश्क और मोहब्बत की इन बातों से मुझे कोई दिलचस्पी नहीं। मेरी जिंदगी में इन जज्बों के लिए कोई जगह नहीं। आगे मेरी जिंदगी हर सांस तुम्हें पुकार रहा है। मेरी तरफ देखो, मैं तुम्हारे सामने एक मुजस्सिम सवाल बनकर खड़ी हूँ। मुझे मायूस ना करो। जज्बात की शिद्दत ने तुम्हें अंधा कर दिया है। तुम्हें नेक वक्त का भी इम्तियाज नहीं रहा। तुम्हारी मोहब्बत ने मुझे उस जगह लाकर खड़ा कर दिया जहां मैं अपने आप को भी भूल चुकी हूँ। ऐसी भी क्या बेरुखी। मैं ऐसी औरतों की परवाह नहीं करता जो दिल के इशारों पर चलकर जब्त और विकार का दामन हाथ से छोड़ देती है। जब दिल को जब्त का चारा ना रहे तो वो हाथों से निकल जाया करता है। तुम समझते क्यों नहीं होते? जूही, बेहतर यही है कि तुम यहां से चली जाओ। बड़ी उम्मीदें लेकर आई थी लेकिन ये नहीं जानती थी कि तुम्हारे सीने में दिल की जगह पर आज तुमने मेरी मोहब्बत को ठुकराया है। उस औरत की तोहीन की है जिसकी निगाहें कर्म के लिए इस सल्तनत का ताजदार भी तरसता है। लेकिन याद रखो, औरत जब किसी को अपनी जिंदगी की आरजू बना लेती है तो उसे हासिल करके ही रहती है। मैं भी तुम्हें हासिल करके ही रहूंगी, चाहे मुझे अपनी जान से भी क्यों ना खेलना पड़े। तुम्हारे इस गुरेज को नीचा करके ना दिखा दूं तो जूही नाम नहीं। खादिम कुछ अर्ज करना चाहता है। इजाजत है? आजकल आदिल और जूही का रुक क्यों गए? जूही और आदिल का इस तरह खुल्लम खुल्ला मिलना साफ साफ क्यों नहीं कहते? जहां बना बेगार की रस्म फिर से जारी करके इस खलिश को हमेशा के लिए मिटा दिया जाए। ठीक है, मां बदौलत बेगार की रस्म फिर से जारी फरमाते हैं। इसी वक्त आदिल के गांव का मुहासरा कर दो और सबको शाही महल की तामीर पर लगा दो। Thank you.
चुकी है कि तुम बहुत दिनों तक आराम कर चुके हो। लेकिन बेगार की रस्म तो बंद हो चुकी है। बेगार बंद रही, फिर से शुरू कर दी गई है। लेकिन आदिल ने जो हुकूमत से फैसला किया था उसका क्या हुआ? जहन्नुम में गया तुम्हारा आदिल और उसका फैसला। मेरे साथ चलो, नहीं तो मार मार कर तुम्हारे जिस्म की जंजीरें उड़ा जाएंगी। जब तक आदिल नहीं आएगा हम नहीं जाएंगे। तुम्हारी ये मजाल, बांध लो इन सबको और ले चलो हमारे साथ। लेकिन बेगार की रस्म मनसूख हो चुकी है। जानता हूँ और ये भी जानता हूँ कि जहाँ पनाह ने वो हुक्म मनसूख करके नया हुक्म जारी कर दिया है। ये नहीं हो सकता। मेरे और जहाँ पनाह के दरमियान जो फैसला हुआ था उसकी रूह से बेगार बंद हो चुकी है। मैं हुक्म देता हूँ, छोड़ दो इन्हें। शाही आकाम के खिलाफ वर्जी करके तुम हुकूमत की तोहिन कर रहे हो। ऐसी हुकूमत की परवाह नहीं करता जो वादा फरामोश हो और जिसके कानून की बुनियाद बेइंसाफी और सुनते हो। तुमने हुकूमत के कानून को ललकारने का अंजाम जानते हो? जानता हूँ। कानून खुद कानून शिकनी नहीं कर सकता। बादशाह बादशाह होकर झूठ नहीं बोल सकता। मैं आज दरबार में आपका फैसला करूंगा। छोड़ दो इन्हें, चलो मेरे साथ। अच्छी बात है, छोड़ दो इन्हें। आदम कुछ अर्ज करना चाहता है जहां बना। इजाजत है। हुजूर बेगार की रस्म तो मनसूख कर चुके हैं, फिर मेरे हमबतनों को किस लिए पकड़ा जा रहा है? माँ बदौलत ने बेगार की रस्म फिर से जारी फरमा दी है। तो उस फैसले का क्या हुआ जो मेरे और अली जा के दरमियान हुआ था? हमारे फैसले शाही मसलियतों के मोहताज हुआ करते हैं। हुजूर शायद ये नहीं जानते कि मैंने अपने हमबतनों की बेहतरी के लिए शाही खिदमत कबूल की थी। उस वक्त हुजूर ने मुझे यकीन दिलाया था कि बेगार की रस्म हमेशा के लिए मनसूख कर दी जाएगी। मैं इल्तिजा करता हूँ कि फैसला बदल दिया जाए। शाही फौजों के अफसर आला होने की हैसियत से हमारे फैसलों का एहतराम करना तुम्हारा फर्ज है। मेरा फर्ज जरूर है, लेकिन जो फैसले मेरे उसूलों से टकराते हो, जिनका मकसद लोगों की आजादी छीनना हो, उनका एहतराम करना मेरी फितरत के खिलाफ है। हुजूर को फैसला बदलना पड़ेगा। अपनी जुबान काबू में रखो आदिल, तुम्हारी गुफ्तगू से बगावत की बू आ रही है। मजबूर मुझे आप करते हैं। मेरी जिंदगी में आप इन फैसलों को अमली जामा नहीं बना सकते। मैं उन कवानीन को तस्लीम नहीं करता जिनकी बुनियाद बेइंसाफी और जुल्म पर हो। ऐसे कानून कानून कहलाने के मुस्तैक नहीं जो एक औरत की निगाहों की तरफ देख कर चले। आदिल गिरफ्तार कर लो इसे। गलत आज मैंने सीखा। देखते क्या हो, पकड़ लो इसे। Let's go!
सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। अब हम और बर्दाश्त नहीं कर सकते। हमने बहुत कोशिश की कि जहां पना बेगार की रस्म को मनसूख कर दें, खून बहाए बगैर हमें हमारा हक दे दिया जाए। हमने सुलह की पेशकश की जिसे ताकत के नशे में ठुकरा दिया गया। अब हमारे सामने लड़ाई के सिवाय और कोई रास्ता नहीं है। लेकिन आदिल, इस लड़ाई का अंजाम भी सोचा है। जब हमारा मकसद नेक है तो अंजाम सोचना हमारा काम नहीं। हमारा काम है लड़ना। हम लड़ेंगे और जिंदगी के आखिरी सांस तक लड़ेंगे। जिल्लत की जिंदगी बसर करने से इज्जत की मौत मरना अच्छा है। लेकिन हुकूमत से लड़ना कोई खेल नहीं। हुकूमत खुद लड़ाई की दावत दे रही है। बेगार की रस्म बिना किसी वजह के फिर से जारी कर दी गई है। उसका मतलब यह है कि जहां पना हमारा सब्र आजमाना चाहते हैं। जब हुकूमत इखलाक के बुनियादी उसूलों को छोड़ देती है तो उस वक्त बगावत के सिवा और कोई चारा नहीं रहता। तुम ठीक कहते हो आदिल। मुझे आप लोगों से यही उम्मीद थी। हम हुकूमत को बता देंगे कि जब मजलूम जागते हैं तो उन्हें दुनिया की कोई ताकत नहीं दबा सकती। मैं इसी वक्त जमरूद की पहाड़ी पर जा रहा हूँ। जहाँ रहा तो शायद शाही फौज मेरी तलाश में आए और आप लोगों को खामखा परेशान करे। मैं वहां से अपनी लड़ाई जारी रखूंगा और आप सबकी देखभाल करूंगा। देवताने के बाद, देवताने के बाद। जिंदगी का हुस्न है तो जुरेंद्र, जूही को किस बात का मलाल हो सकता है? क्या हमसे कोई खता थी? कनीज भी हुजूर से यही सवाल पूछना चाहती थी। हम समझे नहीं। आजकल हुजूर के इल्तफात में कुछ कमी आने लगी है। क्या कनीज से कोई कसूर हुआ है? क्या कह रही हो जूही? हाँ अलीजा, कनीज पहरों इंतजार करती है, तब कहीं हुजूर तशरीफ लाते हैं। इस कदर बेनियाजी पहले तो नहीं थी। तुम्हारा अंदाजा गलत है जूही। इस दिल की कायनात तुम्हारे दम कदम से आबाद है। तुम्हारी मोहब्बत हमारी जिंदगी की बेहतरीन आरजू है। डरती हूँ ये खुमार कहीं जल्द ही सर न पड़ जाए। इस नशे को दुनिया की कोई ताकत नहीं उतार सकती। सिपा सालार आजम शर्फ बारियाबी हासिल करना चाहते हैं। इजाजत है। जहां पना रुक क्यों गए? आदिल तो हमारे सिपाही गिरफ्तार नहीं कर सके। आदिल भाग गया और सिपा सालार आजम ये मनहूस खबर सुनाने हमारे पास यहाँ चले आए। सलार आजम मामूली बागी को नहीं गिरफ्तार कर सके। ताज्जुब है। अलीजा, मुल्क का कोना कोना तलाश किया जा चुका है मगर उसका कहीं निशान नहीं मिलता। हमारे कान नहीं सुनने के आदि नहीं। कल सुबह सूरज निकलने से पहले उसे गिरफ्तार होना ही चाहिए। आखिरी बार कहाँ देखा गया था वो? जमरूद की पहाड़ी पर। अलीजा, शाही दस्ते ले जाकर इसी वक्त पहाड़ी को घेर लो और उस वक्त तक घेरे रखो जब तक आदिल गिरफ्तार ना हो जाए। पहाड़ी पर छुपा बैठा है। चारों तरफ से घेर लो इस पहाड़ी को और तब तक घेर रखो जब तक कि वो हमारे कब्जे में ना आ जाए। याद रखो, अगर अब की बार आदिल हमारे हाथ से भाग गया तुम्हारी शराब की नहीं
समझे? आगे बढ़ो। हाथों से गिराना इंसान का काम नहीं। अपनी पुस्तिनी को छिपाने के लिए पहले से बाहर क्यों लेते हो? ये क्यों नहीं कहते कि जिंदगी हुकूमत के विकास से ज्यादा आती थी? अपनी मनुसूरत दिखाने से तो बेहतर था कि तुम वही अपना पूरा अंजाम करते। लेकिन आलिया काम हो सब कुछ नहीं सुनना चाहते। आज चुप है कि हमारी तमाम सल्तनत में कोई ऐसा आदमी नहीं है जो उसे गिरफ्तार कर सके। बागी ने सारे मंच में हंगामा बर्पा कर रखा है। हमारे बड़े बड़े अफसर, हमारे जंगी बशीर, हमारे इलाके का नौजवान सब चूड़िया पहनकर खड़े हैं। किसी में इतनी हिम्मत नहीं जो आगे बढ़ के बहादुरी का जोर दिखा सके। किसी में इतनी ताकत नहीं जो इस बगावत को दबाने का बीड़ा उठा सके। आराम की जिंदगी ने सबको बेकार बना दिया है। सबकी तलवारों को जंग लग गया है। नहीं जहां बना हुजूर की सल्तनत में अभी एक फर्ज ऐसा भी है जो उसे गिरफ्तार कर ले, हुजूर के कदमों में ला दे। कौन है ऐसा बहादुर? जल्दी बताओ जूही, हम उससे मिलने के मुश्ताक हैं। कनीज उस बागी को गिरफ्तार करेगी हुजूर अल्लाह। तुम उसे गिरफ्तार करके लाओगी? जिस बागी को पकड़ने के लिए हमारी इतनी बड़ी फौज नाकामी साबित हुई उसे तुम पकड़ कर लाओगी? क्या कह रही? हाँ जहां जो काम ताकत से नहीं हो सकता उसे औरत अपनी फितरी जहानत से पूरा कर डालती है। इसमें ताज्जुब की कोई बात नहीं। हम मानते हैं जूही, औरत अगर चाहे तो सब कुछ कर सकती है। उसकी खुमार अपनी निगाहों के सामने हुकूमतें भी लड़खड़ा जाती है। लेकिन एक मामूली बागी को पकड़ने के लिए हम इतनी कीमती जिंदगी खतरे में डालना पसंद नहीं करेंगे। नहीं जहां बना, कनीज को यकीन है वो जरूर कामयाब रहेगी। मुझे आदिल से अपना कर्जा चुका देना चाहिए। कर्जा? हाँ जहां बना, कनीज की इल्तिजा पर हुजूर ने उसे इतनी बड़ी इज्जत बख्शी। हुजूर की शान में गुस्ताखी करके उसने मेरे इत्मीनान को ठेस पहुंचाई। मुझे ऐसा महसूस होता है हुजूर की तमाम मलाल की वजह मैं ही। लेकिन हम तुम्हें गलत जगह पर कुव्वत आजमाई का मशवरा नहीं देंगे। हुजूर जब औरत की ताकत को तस्लीम करते हैं
तो इजाजत में पश्तो पेश कर। अगर तुम इसरार करती हो तो इजाजत देनी ही पड़ेगी। शुक्रिया जहाबरा। जाने से पहले कनीज हुजूर से एक वादा लेना चाहती है। वादा? कहो जूही, जरूर वफा किया जाएगा। आदिल के गिरफ्तार होने के बाद उसे कोई जिस्मानी तकलीफ न दी जाए और वो मेरा कैदी बन कर रहे। रहम दिल जूही एक बागी की जा बख्शी चाहती है। हाँ जहां बना, आदिल ने भरे दरबार में हुजूर की तौहीन की, मेरा मजाक उड़ाया, मैं खुद उससे बदला लूंगी, उसे अपना कैदी बनाकर रखूंगी और अपनी तौहीन का इंतकाम लूंगी। हमें मंजूर है, लेकिन ख्याल रखना कहीं मात न खा जाना। शेर की मान में हाथ डालना सहल नहीं है। औरत की फेंकी हुई कमल से भी बचना आसान नहीं आदि जा। सवारी का इंतजाम किया जाए, कदम कदम पर हमारी जूही की देखभाल। अगर अब की बार नाकाम रहे तो इस सल्तनत में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है। बहुत बेहतर हजूर अनुमत। दिल की लगी भी क्या दिल लगी है, अर्श के रहने वाले फर्श पर उतर आए हैं, महलों के मुखी जंगलों के खाक छान रहे हैं। तसव्वुर दिलदार के कूचे में भटक रहा हो तो भला हमारी बात कौन सुनेगा। ये इश्क है ही बुरी बला, आग भड़कती है तो बुझने का नाम ही नहीं लेती। क्या मतलब? ये है कि सरकार तो रही है उसे गिरफ्तार करने, लेकिन दिल में मोहब्बत के शोले भड़क रहे हैं। जो बाजू महबूब के गले का हार बनने के लिए बेकरार है वो उसकी गिरफ्तारी के लिए आगे बढ़ सकेंगे। जो ही अपनी तोहीन का इंतकाम लेने जा रही। मैं खूब जानती हूँ सरकार, इस इंतकाम के पर्दे में मोहब्बत का जज्बा बोल रहा है, लेकिन जहाँ पना की तेज निगाहों से छुपा सकेंगे उस खतरनाक इरादे को। मंजिल की तरफ कदम उठाने के बाद रास्ते के कांटों की परवाह नहीं की जाती यात्री। सोच लीजिए सरकार, ऐसा ना हो मंजिल की तलाश में रास्ते की भूल भुलैया में ही भटक कर रह जाए। बंद करिए बकवास। मत मानिए, आपकी मर्जी। यही है वो जुमरुद की पहाड़ी जहां आदिल छुपा हुआ है। ठीक है, हम यहीं ठहरेंगे। आप सिपाहियों को साथ लेकर वापस जा सकते हैं। बहुत बेहतर। Thank you.
तुम लोग जवाब क्यों नहीं देते? किस लिए आए हो यहां? तमीज से बात करो। शाही खेमे में बिला इजाजत दाखिल होना संगीन जुर्म है। यहां शाही रोब नहीं चलता। मेरे सवाल का जवाब दो। जान की खैरियत चाहते हो तो भाग जाओ, वरना गिरफ्तार कर लिए जाओगे। तुम औरत न होती तो इस धमकी का अच्छी तरह जवाब देता। सीधी तरह बताओ, यहां आने का मकसद क्या है? और अगर हम ना बताएं तो दुश्मन समझ के खेमे को लूट लिया जाएगा। दिल की दौलत तो पहले ही लूट चुके हो, अब और क्या लूटना चाहते हो? बादशाह सलामत और उनकी फौजों ने हिम्मत छोड़ दी। मुझे गिरफ्तार करने के लिए अब तुम्हारी मदद? ऐसा ना कहो आदिल, मैं तो अपने दर्द की दवा ढूंढने आई हूं। अगर अपने दर्द को मेरी गिरफ्तारी से कम करना चाहती हो तो ये तुम्हारी भूल। काश तुमने भी कभी किसी से मोहब्बत की होती, तब तुम्हें अंदाजा होता दिल का दर्द क्या होता है। आदिल, मैं कब से तुम्हारी मोहब्बत में तड़प रही हूं। अब तो मुझे सहारा दो। जूही जैसी आली हौसला औरत को यूं आंसू बहाना जेब नहीं देता। तुम्हारी चाहत ने मेरे सब बल निकाल दिए। किस तरह यकीन दिलाऊं कि मैं तुम्हें अपनी जिंदगी से भी ज्यादा चाहती हूं? तुम्हारी कोशिशें बेकार हैं जूही। तुम जानती हो कि मुझे मोहब्बत से कोई वास्ता नहीं। बेहतर यही है कि तुम वापस चली जाओ। पत्थर दिल इंसान, वापस कैसे चली जाऊं? रोजे अजल से मैं तुमसे मोहब्बत करती हूं। मेरी आंखों में, मेरे दिल में, मेरी जिंदगी के हर लम्हे में तुम बसे हो। यूं ठुकराने से तो बेहतर यह था कि तुम मुझे मार डालते। मैं मजबूर हूं। आँखों में, आँखों आँखों में।
ये बेकरार मौजें कब से बुला रही है? नहाओगे नहीं? दीवाने में इतनी ताप कहा कि तुम्हारा दामन छोड़कर कहीं और जाए। तो मर्ज हद से आगे बढ़ रहा है। मसीहा की नजरे इनायत न होगी तो मर्ज जरूर बढ़ेगा। जाओ तुम बड़े बोलो। आदिल वो देखो। क्या? अरे वो जाओगी? छोड़ दो मुझे, छोड़ दो। इतनी मुश्किल से हाथ आई और छोड़ दूं? तुम बड़े शरीर। क्या जादू ही हुई? दीवाना बना दिया है मुझे तुमने। तो अरे करें तुम्हें बांध रही, डर है कहीं भाग ना जाओ। मोहब्बत की जंजीरें डालकर तसल्ली नहीं हुई? नहीं, तुम बड़े खतरनाक आदमी, तुम्हारा कोई भरोसा नहीं। तुमने मुझे बहुत सताया, गिन गिन कर बदले लूंगी। खादिम अपने कसूर की माफी चाहता है। ऐसी नहीं, गिड़गिड़ा कर कहो। खादिम अपने कसूर की माफी चाहता है। अभी निगाहें नहीं छुई। खादिम अपने कसूर की माफी चाहता है। अरे आजकल बहुत चुप चुप रहती है, बात क्या है? कुछ भी तो नहीं। मत बता, मैं सब समझती हूँ। क्या समझती हूँ? तू आदिल के लिए उदास रहती है ना? नहीं नहीं ये बात नहीं माँ, मैं तो ये सोच रही थी आज कितने दिनों से कोई खबर क्यों नहीं आई। माँ क्या नजरों से ओझल होने पर लोग अपनों को भूल जाया करते हैं? पगली कहीं की, तू तो अच्छी तरह जानती है गांव वालों की फिक्र में उसे घर का भी होश नहीं रहता। लेकिन पहले खबर तो आ जाया करती थी। अब के आने दे उसे, वो पीटूंगी के याद रखेगा गांव भर के लिए परेशान रहता है लेकिन रूही बिचारी की उदासी का जरा ख्याल नहीं रखता। मैं क्यों उदास होने लगी? अरे वो नहीं आता तो तू जाकर क्यों नहीं मिलाती उसे? सच में तो जाओ, तू तो जैसे पहले से ही तैयार बैठी थी। तुमने ही तो कहा है। बस शर्मा गई, जा जा मिलाओ उसे और देख कान खींच कर पूछना कि घर खबर क्यों नहीं भेजता। अरे अभी से रोप नहीं जमाएगी तो ब्याह के बाद तंग करेगा तुझे। तो जाओ। हाँ हाँ जाओ। क्या सोच रहे हो आदिल? यही सोच रहा हूं कि तुम इतनी खूबसूरत क्यों? झूठ, खूबसूरत होती तो तुम इस तरह दूर ना भागते। भागने की कोशिश तो जरूर की थी लेकिन तुम्हारे बेपनाह हुस्न के सामने एक न चली। सच, तुमने इस हुस्न की लाज रख ली आदिल। तुम ना आते तो जिंदगी इस कदर रंगीन ना होती। बात
जिंदगी को इतनी ही रंगीन, इतनी ही खूबसूरत बनाए रखोगे। मुझे छोड़कर नहीं जाओगे। जाना भी चाहो तो दिल कहां मानेगा। सच आदिल, मैं कभी कभी सोचती हूं जिंदगी में जो भी हादसा पेश आता है उसमें कोई ना कोई भलाई छुपी रहती है। उस रोज शिकार पर मुझे भी हादसा पेश आया और मैं तुम्हारी मोहब्बत की दौलत से मालोमाल हो गई। तुम कितने बहादुर हो आदिल, तुम्हारे बाजू कितने मजबूत हैं, इनमें इतनी ताकत कहां से आई। ये तो मालिक की देन है। मालिक की देन है, लेकिन शेर को सिर्फ हाथों से मारना, तन तनहा इतनी बड़ी फौज का मुकाबला करना मामूली आदमी का काम नहीं। कोई खास बात जरूर है, बताना। तो तुम्हारे जाने की बात नहीं जुई? ना बता, देख ली तुम्हारी मां नाराज होगी। तुम्हारी पता है, देखो मान जाओ नहीं तो सताऊंगा। पहले कौन सा हंसा रहे, तुम्हारा रूठ ना गवारा नहीं होता। जरूर सुनना चाहती हूँ, सुन। मालिक ने मुझे जब इस दुनिया में भेजा था तो मेरे बालों में अपनी खास ताकत छुपा दी थी। जब तक मेरे बाल मौजूद है मुझे दुनिया में कोई नीचा नहीं दिखा सकता। जिस दिन मेरे बाल नहीं रहेंगे उस दिन मुझ में और एक मामूली इंसान में कोई फर्क नहीं होगा। कितने अच्छे हैं ये बाल, मैं कितनी खुश नसीब हूं तुम्हारा जैसा महबूब पाकर। मुझे ऐसा महसूस होता है मैंने सात समुंदर की बादशाहत हासिल कर ली है। रूही, आदिल भैया को देखा है कहीं तुमने? क्या बात है? सिपाही गांव में घुस आए हैं, लोगों को मार पीट रहे हैं, उन्हें जबरदस्ती पकड़ कर बेगार के लिए ले जा रहे हैं। आओ मेरे साथ। न जाने यकीन क्यों नहीं आता आदिल, तुम्हारे इस तमकते हुए चेहरे की कसम जुही, आदिल झूठ कभी नहीं बोलता। सरकार, क्या बात है यास्मी? बाहर कोई लड़की आपसे मिलना चाहती है। मुझसे? लड़की? जी हाँ। रोही, आदिल भैया। क्या बात है रूही? आदिल भैया, सिपाहियों ने गांव में फिर से जुर्म शुरू कर दिया है, लोगों को जबरदस्ती पकड़ कर ले जा रहे हैं। इनकी ये मजाल, चलो मेरे साथ। ठहरो, इधर आ। आदिल की तरफ यूं घूर घूर के क्या देख रही थी? जवाब क्यों नहीं देती? क्या ताल्लुक है उससे तुम्हारा? वही जो जिस्म का रूस है। साफ साफ कहो क्या कहना चाहती हो? जिंदगी की उलझी हुई राहों पर आदिल ही मेरा एक साथी, बचपन से ही मैं उसी के ख्वाब देखती आई और इसी उम्मीद पर जिंदा कि एक दिन हम दोनों एक हो जाएंगे। किसी की मोहब्बत पर डाका डालना कहां का इंसाफ। तुम मुझसे मोहब्बत करने का दावा करती हो? ना समझ लड़की, जर्रे और आफ्ताब का क्या मुकाबला, रास्ते की खाक को चांद से क्या निस्बत। आदिल की तकलीफ मेरे लिए हुई है, सिर्फ मेरे लिए।
ये तुम्हारी भूल है। मैं आदिल को अच्छी तरह जानती हूँ। तुम उसको अपने जाहिरी हुस्न और शौक अदाओं से थोड़ी देर के लिए बहका सकते हो, लेकिन उसके दिल में मोहब्बत की शमा नहीं जला सकते। वो मेरा है और मेरे सिवा किसी का नहीं हो सकता। मुझे तुम्हारी नादानी पर रहम आता है। तुम्हारी हालत समुंदर की उन लहरों की तरह है जो उछल उछल कर आसमान तक पहुंचना चाहती है मगर पहुंच नहीं सकती। तुम हवा में उड़ रही हो, जमीन पर आकर असलियत जानने की कोशिश करो। आदिल मुझसे मोहब्बत करता है और मैं उससे। तुम्हारी मोहब्बत एक बरसाती नदी है जो सैलाब आने पर एक ही रेले में किनारों से बाहर निकल जाती है और जब सैलाब खत्म हो जाता है तो एक पानी की लकीर बनकर रह जाती है। मेरी मोहब्बत एक पुरसुकून झील है जिसकी गहराई कभी कम नहीं होती। तुम्हारी मोहब्बत मोहब्बत नहीं, एक वक्ती जज्बा है। अगर तुम्हें अपनी मोहब्बत पर इतना नाज था तो मेरे पास क्या लेने आई हो? रहन की भीख मांगने आई। तुम हसीन मालदार, तुम्हारे पास दौलत ताकत जिंदा रहने के लाखों सहारे, लेकिन मेरा इस दुनिया में आदिल के सिवा कोई नहीं। तुम औरत औरत के दर्द को अच्छी तरह समझ सकती हो। मैं तुमसे इल्तिजा करती हूँ, मेरी जिंदगी का सहारा मुझे लौटा दो। आदिल को हासिल कर लिए मैं भी एक जमाने तक तड़पती रही। जिस महबूब को इतनी मुश्किलों से पाया है तुम चाहती हो तो मैं मिल जाए? ये कभी नहीं हो सकता। उसे मौत के सिवा मुझसे कोई नहीं छीन सकता। जा चली जा यहां से और यहां कभी फिर आने की जरूरत ना करना। जाती हूं, लेकिन याद रखो तुम उसको लोहे की जंजीरें पहनाकर भी अपना नहीं बना सकती। समुंदर में तूफान आता है तो बड़ी बड़ी चट्टानें भी डूब जाती, और जब तूफान थम जाता है तो वही चट्टानें उसी शान से खड़ी मुस्कुराना करती। लहरें से टकरा टकरा कर रह जाती लेकिन उन तक नहीं पहुंच सकती। थोड़े ही दिनों में आदिल को तुम्हारी असलियत मालूम हो जाएगी और नफरत से मुंह फेर के चल देगा। आदिल मेरा है, उसको मुझसे कोई नहीं जुदा कर सकता। तुम जैसी हजार औरतें भी उसको मुझसे अलग नहीं कर सकती। वो मेरा है और मेरे सिवा किसी का नहीं हो सकता। मेरे सिवा किसी का नहीं हो सकता। आदिल मेरा, उसे मुझसे कोई नहीं जुदा कर सकता। हजार औरतें भी आ जाए तो उसे मुझे नहीं अलग कर सकते। वो मेरा है और मेरा ही रहेगा। नहीं, आदिल मुझसे कोई नहीं छीन सकता। वो मेरा है। तुम झूठ बोल रही हो, तुम झूठ बोल रही हो। आदिल मेरा है। आपने मोहब्बत के लिए चुना भी तो कौन जो पहले ही दूसरे का है। मुझे तो डर है कि आप ना इधर की रहेंगी ना उधर। खामोश, सोच लीजिए, ऐसा ना हो बाद में पछताना पड़े। चल दूर हो जाए यहां से। मत मानिए, आपकी मर्जी। क्यों, एक ही बार में काम तमाम हो गया? चली थी मोहब्बत करने, अभी तो सिर्फ सुना है। चला गया तब क्या होगा? नहीं नहीं, वो मुझे छोड़कर नहीं जा सकता। इसलिए नहीं जा सकता क्योंकि तू नहीं चाहती। वो जाएगा और जरूर जाएगा। वो उस लड़की से मोहब्बत करता है, वो उसे ले जाएगी और तू मुंह देखती रह जाएगी। इस महबूब को इतनी मुश्किलों से पाया है, उसे दूसरे की आगोश में देख सकेगी? नहीं नहीं, हरगिज नहीं, हरगिज नहीं। तो अब भी मौका है, उसके वो पर ही काट दे जिसके सहारे वो उठता है। मोहब्बत की जंजीरें तो काम नहीं आ सकी, लोहे की जंजीरें पहनाकर उसे अपना बना ले। सोचती क्या है, वो तेरा है। वक्त हाथ से चला गया तो पछताती रह जाएगी।
है मेरा बेटा? तू जवाब क्यों नहीं देती? झगड़ा हो गया उससे? कुछ कहती क्यों नहीं? अब कहने के लिए बाकी रही क्या गया? बताती क्यों नहीं? बात क्या है? अब वो पहले जैसा आदिल नहीं रहा माँ। अमीरों की दिल पर है दुनिया, उसको हमसे बहुत दूर ले गए। तेरा दिमाग खराब तो नहीं होगा? कैसी बहकी बहकी बातें कर रही है माँ? आज तक तू जो ख्वाब देखती आई, आदिल ने उनकी ताबीर बदल दी। वो एक अमीर औरत के जाल में फंस गई, उसे अब हमसे कोई दिलचस्पी नहीं। तूने जरूर कोई ख्वाब देखा है, मेरा लाल ऐसा नहीं है। माँ, मैंने उसे खुद अपनी आंखों से उसके साथ हंसते खेलते देखा। वो खुश थी, आदिल खुश था। मैंने आज तक आदिल को इतना खुश कभी नहीं देखा माँ। ऐसा नहीं हो सकता रूही, मैं उसकी माँ हूँ, मैं उसे अच्छी तरह जानती हूँ। वो मेरी मर्जी के खिलाफ कोई कदम नहीं उठा सकता, वो तेरी खुशियाँ कभी नहीं छीन सकता रूही। मुझे अपनी खुशियाँ छीन जाने का गम नहीं माँ, मुझे तो आदिल की फिक्र। उस औरत को मैंने बहुत करीब से देखा, उसकी आंखों में जहन्नुम के शोले भड़क रहे। वो जरूर कोई फरेब खेल रही है। वो अच्छी औरत नहीं माँ, वो अच्छी औरत नहीं। शुक्र है हुजूर को कनीज की याद तो आई, फुर्सत में कुछ बदले हुए नजर आते हैं। मेरे तेवर या तुम्हारी निगाहें? कुछ था मोहब्बत में निगाहें बदलने की ताकत का। क्या बात है ये अपने दिल से पूछो। हमारा दिल तो हम पहले ही तुम्हें नजर कर चुके हैं। मेरी या उस लड़की की, जिसका हल्का सा इशारा पाकर तुम सर के बल भागते चले गए थे। अगर वो इतनी अजीज थी तो मुझसे मोहब्बत का ढोंग क्यों रचाया था? मुझे गलत न समझो जुई, मैं तो अपने फर्ज की पुकार सुनकर गया था। कर्ज मेरी मोहब्बत से ज्यादा अजीज है आदिल। बेशक मैं तुम्हारी मोहब्बत की कदर करता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारी मोहब्बत मेरे फर्ज से टकराने की कोशिश करेगी तो उसे नीचा देखना पड़ेगा। बस इतनी सी बात पर नाराज हो गए? तुम्हारी इन्हीं अदाओं ने तो हमें लूटा है। मैं तो तुम्हारा इम्तिहान ले रही थी। अभी तक इम्तिहान लिया जा रहा है? क्या मोहब्बत की कड़ी आजमाइश नहीं? तो मैं तो कहना भूल ही गया था कि मुझे गांव जाना है, गांव वालों को मेरी जरूरत है। अभी आए अभी चले ऐसा नहीं हो। नहीं जुई, अब इजाजत दो। जल्दी क्या है, जाने से पहले शरबत का एक गिलास तो पीते जाइए। इन खूबसूरत हाथों से जहर भी पिला दो तो हम पी लेंगे।
अच्छा चलो पी लो। शुक्रिया आदिल। इंतजार की घड़ी कब खत्म होगी? जूही जूही मेरा सर चकरा रहा है। ये कैसा शरबत था? तुम्हें आराम की जरूरत है। जीप भर के सो। मेरी तमन्नाओं का खून करके तुम उसकी दुनिया आबाद नहीं कर सकती। देखूंगी अब वो तुम्हें मुझसे कैसे छीनती है। तुम मेरे हो, लोहे की जंजीरें पहना कभी मैं तुम्हें अपने पास रखूंगी। जूही को ठुकराना आसान नहीं। कह दो जहां बना थे, जूही अपने मकसद में कामयाब हो गई। उठो, तुम्हारे अरूज का सूर्य ढल चुका। जिंदगी की शाम हो गई है। उठो। बगावत का जनून सर से नहीं उतरा, बहुत तूफान मजा रखा था, अभी तक खुमार बाकी है। सलील औरत और एक की जीती जागती तस्वीर। जी भर के देख लो इस खूबसूरत सयाद को, जिसकी अबरू के एक इशारे पर तुम आसमान से जमीन पर आ गए। अच्छी तरह देख लो इस बल खाती हुई नागन को, फिर शायद कभी ना देख सको। ले चलो इसे। निकाल दो इसकी आंखें। चोटी से तो पता गिरा रही है और समझा के मैं दुनिया का सबसे बहादुर आदमी। बेवकूफ इंसान, जो लोग चमकते हुए सूरज की हस्ती को तस्लीम करने से इनकार करते हैं, ये होता है उनका अंजाम। ले चलो इसे। मेरे बच्चे पर जादू कर दिया है, कहां है वो अपनी दुनिया आबाद करना चाहती है, कहां है वो तूफान जो मेरे घर के आग पर लपक रहा है। ए बुढ़िया कहां जाती है? मुझे जाने दो, मैं उस औरत का मुंह नोच लूंगी, मुझे जाने दो। कौन है ये बुढ़िया? आदिल, आदिल, मेरे आदिल को
कहाँ लिए जा रहे हो? किस लिए पकड़ रखा है इसे? मेरे आदिल को छोड़ दो। मेरे आदिल को छोड़ दो, अभी तो उसका सर कुचला जाएगा। ऐसा न कहो, आदिल मेरी आंखों की रोशनी है, मैं बुढ़ापे में सहारा है, मेरा बच्चा बेगुनाह है। मेरा बच्चा बेगुनाह है। आदिल, मेरा बच्चा। तुम्हें क्या हो गया है? तुम मेरी तरफ देखते क्यों नहीं? गाड़ी ने तुम्हारी आंखें फोड़ दी। इसकी वो आंखें फोड़ दी गई है जिनमें बगावत की आग जला करती थी। आदिल, बेरहम करिंदे, ये तूने क्या किया? इसने तेरा क्या बिगाड़ा था? आदिल को अंधा बनाने के पहले तेरे हाथ क्यों नहीं टूटे? मेरे मासूम बच्चे पर जुल्म तोड़ने से पहले तुझे मौत क्यों नहीं आ गई? गुस्ताख बुढ़िया, खाओ। माँ, आदिल, माँ, माँ, ये तुम्हें क्या हो गया? माँ, माँ, मेरा बच्चा, माँ, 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 तुम बोलती क्यों नहीं? माँ, माँ, मर गई। सांप को दूध पिलाने वाली मर गई। तुम इंसान नहीं जानवर, तुमने आदिल की आंखें फोड़ी, उसकी मां को बेशर्म तरीके से मारकर कह के लगा रहे हो। खुदा के कहर से डरो, इस वक्त तुम्हारे सर पर ताकत का भूत सवार, जो चाहो कर सकते हो। लेकिन याद रखो, इस जुल्म की स्याही हमेशा नहीं रहेगी, एक न एक दिन सुबह जरूर होगी, जरूर होगी। इस गुस्से में तुम कितनी हसीन नजर आती हो, जी चाहता है। हमें कह दो, खुद ही जान दे दें, कजा से मशवरे क्यों हो रहे हैं? यहाँ पे ना, आपने की तकलीफ, मुझे ही तलब कर लिया होता। कैसे ना आते तुम्हारे दीदार को, हमारी सल्तनत बचा दी तुमने, जिस काम को हमारी सारी सिपा नहीं कर सकी वो तुमने सर अंजाम दे दिया। शुक्रिया। यहाँ पर सुना था औरत का निशाना कभी खता नहीं जाता। इसकी सदाकत हमने अपनी आंखों से देखी। इतनी तारीफ ना कीजिए, ये कमी वितराने लगे। ओ जूही, हम तुमसे बहुत खुश हैं, इसलिए मैं जो चाहो इनाम मांगता। हुजूर को ख्याल होगा कि मैं कुछ मांग चुकी हूँ। हम समझे नहीं। आपने वादा किया था कि आज मेरा कैदी होगा। हाँ, हमें याद आ गया, तुम अपने शिकार को अपनी आंखों से देख सकती हो, हमारे साथ आओ। वो रहा तुम्हारा शिकार। जो कभी जंगली शेर की तरह गरजता था, और आज आज एक औरत ने जिसके पर काट दिए। निकाल दी गई जो तुम्हें गुनाह का पैगाम दिया करती थी। ये जुल्म है जहां तुम
जूही एक बागी के लिए कदर परेशान है। हमारी सल्तनत महफूज होने पर तुम्हें तो घी के चिराग जलाने चाहिए थे। हुजूर की सल्तनत बचाने के लिए मैंने उसकी ताकत का राज मालूम किया और उसे गिरफ्तार कर आपके पास ले आई। आपने तो वादा किया था कि उसे कोई जिस्मानी तकलीफ नहीं होगी और वो मेरा कैदी बनकर रहेगा। शाही वादा बहुत सी मसलहतों का मोहताज हुआ करता है जूही। नहीं जहां बना, इसी वादे का सहारा लेकर मैंने आदिल को गिरफ्तार करा दिया। मैं ये नहीं जानती थी कि जहां बना भी वादा खिलाफी कर सकते, झूठ बोल सकते। होश में आओ जूही। आदिल को गिरफ्तार करने के लिए आपकी सारी फौज सरपटक कर रह गई। हुजूर का इशारा पाकर मैंने उसे कैद कर लिया। मैंने उस तूफान का रुख बदल दिया जो हुजूर की सल्तनत पर मंडला रहा था। अब तो हुकूमत को कोई खतरा नहीं था, फिर भी आपने उसकी आंखें निकाल डाली, उसे अंधा बना डाला। ये जुल्म है जहां बना, ये वादा खिलाफी है। जो ही सयाद कभी कभी अपने ही बिछाए हुए जाल में फंस जाता है, तुम भी आज अपनी ही लगाई हुई आग में जल रही हो। तुम हमारी आतिश शौक बड़काती रही और आदिल के दिल से भी खेलती रही। हमारा मोहब्बत भरा हाथ झटक कर तुम एक अपना बाजी की आगोश में सिमट जाना चाहती थी। मैं आदिल से मिलने के लिए उसकी गिरफ्तारी का ढोंग रचा, तुमने हमारे साथ फरेब खेला। शिकायत हमें होनी चाहिए, तुम्हें नहीं। कसूर मेरा था, सजा मुझे देते, मेरी आंखें निकाल देते, मुझे अंधा कर देते। मेरे कसूर की सजा आदिल को देना कहां का इंसाफ है जहां पना? फूल को दामन में पना दी जा सकती है, कांटे को नहीं। सजा तुम्हें भी दी जा सकती थी लेकिन तुम हुस्न के सबके में बख्श दी गई। जूही, ये हम कभी गवारा नहीं कर सकते कि फूल अपनी फितरत छोड़कर कांटे की तरह चुभना शुरू कर दे। तुम उस वक्त तक के लिए नजरबंद रखी जाओगी जब तक मोहब्बत का जनून तुम्हारे दिमाग से न उतर जाए और आदिल को खाक में न मिला दिया जाए। आदिल, मैं बेरहम किस्मत के हाथों से कष्ट खा के सोचा था क्या और क्या हो गया है। काश तुम देख सकते, मैं बेकसूर हूं, बिल्कुल बेकसूर हूं आदिल। आदिल, आदिल, thank you.
हनी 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 ठहरो, मैं देखता हूँ। पानी, पानी, लो पानी। ठहरो। हुकूमत की बुनियादें हिलाने का खाब देखने वाला बहादुर आज एक बूंद पानी के लिए तड़प रहा है। नाकाम मोहब्बत की प्यास पानी से बुझाना चाहते हो? पियोगे पानी? लाओ लो पी लो। जलील भागी, देखा हुकूमत से टक्कर लेने का अंजाम? देखा हमारे खून के प्यासे, आज हम तेरे खून से अपनी प्यास बुझाएंगे। हम तुझे खाक में मिला देंगे। ये दुनिया बनाई है किस बेरहम ने, बड़ा जुल्म देखा जमाने में हमने, बड़ा जुल्म देखा जमाने में हमने। ये दुनिया बनाई है किस बेरहम ने, ये दुनिया बनाई है किस बेरहम ने, बड़ा जुल्म देखा जमाने में हमने, बड़ा जुल्म देखा जमाने में हमने। वो रंगीन बचपन बचा के ना, जवानी ने आते ही दिल को जलाया, उलझती गई मंजिल की राहें, उलझती गई मेरी मंजिल की राहें। दिया मुझको धोखा मेरे हर कदम ने, बड़ा जुल्म देखा जमाने में हमने। कर भी चुप है वो इंसान, सब जान कर भी चुप है। तुझे बांध रखा है किसके भरम ने, बड़ा जुल्म देखा जमाने में हमने। अरे आसमां चुप है रहम के समंदर, अरे डाल कुछ तो, मैं किस हाल में देख ले तेरी दुनिया, मैं किस हाल में देख ले तेरी दुनिया, मैं किस हाल में देख ले तेरी दुनिया। ये क्या कर दिया तेरे रहमों करम ने, बड़ा जुल्म देखा जमाने में हमने। बदलते हैं मौसम तो बदलेगी दुनिया, जहाँ को बदल कर ही दम ले
देखा जमाने में हमने बड़ा जुल्म देखा जमाने में हमने। बेचारा इसी कसूर पे मारा जा रहा है कि उसके दिल में हम गरीबों के लिए दर्द था। गरीब होना इस दुनिया में सबसे बड़ा गुनाह है। आज हम गरीब और मजबूर ना होते तो क्या खामोशी से उसकी मौत का तमाशा देखते? उसकी मौत का तमाशा नहीं देखेंगे, हम उसे छुड़ाएंगे। उसके लिए हमें अपनी जान देनी पड़ी तो हम देंगे। अगर हम अपनी जानें देकर आदिल की जिंदगी बचा सकें तो ये हमारी खुशकिस्मती होगी, लेकिन क्या हुकूमत के इंतकाम की आग हमारी जाने लेकर बुझ सकेगी? तुम ठीक कहते हो, हुकूमत आदिल को कभी माफ नहीं करेगी। हम मुट्ठी भर आदमी उसके लिए क्या कर सकते हैं? जालिमों ने उसकी आंखें निकाल दी, हम खामोश हैं। उसकी माँ को बेरहमी से मार डाला, हम कुछ न कर सके। अगर अब भी हम खामोश हैं तो वो हमसे हमेशा के लिए जुदा हो जाएगा। हम और कुछ नहीं कर सकते तो बादशाह से रहम की भीख तो मांग सकते हैं। आग से ठंडक की उम्मीद रखना बेकार है बेटा, हुकूमत का इतना बड़ा दुश्मन भीख मांगकर नहीं छुड़वाया जा सकता। यूं क्यों नहीं कहते कि बरसों की गुलामी ने तुम्हारे हौसले पस्त कर दिए? तुम कुछ करना ही नहीं चाहते, तो दिलों की तरह उसकी मौत का तमाशा देखना चाहते। जब वक्त हाथ से निकल जाएगा तो तुम अपनी बुजदिली पर पछताओगे। आदिल की मौत के बाद रोओगे और कुछ न कर सकोगे, तुम कुछ न कर सकोगे। जवान अभी भी एक शेर को मार सकता है। अरे छोड़ो यार, ये क्या शेर मारेगा, इस
उसने अपनी सारी ताकत से एक औरत के पीछे गवा दी। कौन है ये लड़की? छोड़ दो मुझे, छोड़ दो। कौन हो तुम? हुजूर की एक अदनारी आया हूँ जापना। क्या चाहती हो? रहम की भीख मांगने आई, मेरा आदिल मुझे लौटा दीजिए जहाँ पना। तुम्हारा आदिल? हाँ, आदिल ही मुझ बेवारिस लड़की का आखिरी सहारा। दुनिया में मेरा आदिल के सिवा कोई नहीं। मेरा आदिल मुझे बख्श दीजिए जहाँ पना। आदिल बागी है, बागी माफ नहीं किया जा सकता। अब तो अंधा हो चुका है, उसकी ताकत खत्म हो चुकी है, कि जिंदगी या मौत से हुक्म कोई असर नहीं पड़ सकता। मैं जहां बना के सामने झोली फैला दी, मेरी जिंदगी का बहाना मुझे दे दीजिए। ओ, आदिल तुम्हारी भी जिंदगी का बहाना है? जब तो ये झोली जूही के आगे आओ, वो चाहे तो तुम्हारा दामन उम्मीदों से भर सकती है, वो चाहे तो तुम्हारी जिंदगी का बहाना तुम्हें बख्श सकती है। मोहब्बत की नाकामी ने तुम्हारे अरमानों का खून कर दिया, लेकिन ये कसक आदिल का खून बहाकर कम नहीं होगी। आदिल की मौत से इस नाकामी का दर्द और भी ज्यादा बढ़ जाएगा। जिस फूल को तुम खुद नहीं पा सकी, उस फूल को मसल कर फेंक देने से तुम्हें क्या मिलेगा? तुमने उसे अंधा कर दिया, उसकी ताकत छीन। अब तो तुम्हारे अरमान पूरे हो गए, तुम्हारे इंतकाम की आग ठंडी हो गई। मुझ पर तरस खाओ, मेरा आदिल मुझे वापस दे, मेरा आदिल मुझे वापस दे। चुप आ जाओ, ले जाओ इसे यहां से। हाँ हाँ, ले जाओ इसे। जूही अपनी जिंदगी का बहाना किसी दूसरे को नहीं बख सकती। इतनी बेरहम न बनो, आदिल को छोड़कर मुझ गरीब की दुआएं ले लो। मेरे आदिल को छोड़ दो, छोड़ दो मेरे आदिल, मेरे आदिल को छोड़ दो। आदिल, you
मालिक, अब बर्दाश्त नहीं होता, मुझे वापस बुला ले। मैंने तेरी राह में सच्चा कदम उठाया था, आजादी और वतन परस्ती की जंग सिर्फ तेरे बल पर शुरू की थी। इत्तेफाक से रास्ता भटक गया और उसकी इतनी बड़ी सजा, बंदों से गलती ना हो और तुम माफ न करे तो मालिक और बंदे ने साथ ही क्या। आज मेरी ये हालत है कि लोग मुझ पर हंस रहे हैं। मेरे मालिक मुझे माफ कर दे, हमें तो वो ताकत दे कि मैं इन सारे लोगों का खात्मा करके हक और इंसाफ का नाम हमेशा के लिए जिंदा रख सकूं। हुकूमत की शान एक छोटा सा खंजर बनकर रह गई। काश मैं ये देख सकता। मैं जो देख रही हूँ तुम मुझे अपनी आंखें समझवा रहे। चलो कहाँ? जहाँ जमीन और आसमान एक दूसरे से मिले हुए नजर आते हैं। आसमान और जमीन कद कद होगा लेकिन बड़ा। चलो आते